हेलो दोस्तों, तो और एक नई वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की प्रोडक्ट्स देख लेते हैं। तो आज की सबसे पहली जो प्रोडक्ट रहने वाला है ये फेस मास्क। जी हाँ दोस्तों, पूरे आपको फेस को कवर करेगा, ऐसा ये कूलिंग मास्क आएगा। इसको ओपन करके मैं दिखा देता हूँ आपको। कुछ इस तरीके से आएगा। इसको क्या करना है, आपको सिर्फ फ्रिज में रख देना है। उसके बाद आप अगर बाहर से कहीं से आए हो या फिर सोते समय इसको अपने मुंह पे लगा सकते हो। पूरे फेस को आपको कवर करने वाला है। तो ये आपको DeoDap में मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 85 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0380। नेक्स्ट वाली जो मैं आपको प्रोडक्ट दिखाने वाला हूँ, आपको हैंगर मिल जाएगा जिसके अंदर कि आपको 1 2 3 4 5 पूरे सेक्शन मिलेंगे। एक ही हैंगर में आप 5 चीज़ें रख सकते हो। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में मिलने वाला है और बहुत ही फ्लेक्सिबल, आप देख सकते हो। इस तरीके से मैंने इसको दबा दिया तो ये फिर से इस तरीके से हो गया। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो DeoDap में ये मिलने वाला है आपको सिर्फ और सिर्फ 20 रुपये में, और इसका SKU कोड है 0587। नेक्स्ट वाली जो मैं आपको प्रोडक्ट दिखाने वाला हूँ वो रहेगा ये चिली कटर। तो जो चिलीस रहती है उसको कट करने के लिए स्पेशली इसको बनाया गया हुआ है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है। तो ये चिली कटर कुछ इस तरीके से आएगा जिसको कि आप इस तरीके से लगा के फिर घुमा के यहाँ से ऊपर से चिली डाल के उसको कटिंग कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में मिलेगा। ये चिली कटर आपको DeoDap में मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 57 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0084। तो ये वाला कंटेनर रहेगा जो कि दो तरफ से लॉक होता है। इसको ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से सेक्शन इसके खुल जाएंगे, दोनों साइडेड आएगा। आप कोई भी साइड से निकालना चाहते हो तो निकाल सकते हो इस तरीके से। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है। ये आपको DeoDap में मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 65 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 2148। अगली प्रोडक्ट में इलेक्ट्रिक कार मग मिल जाएगा जो कि स्टेनलेस स्टील का रहता है। डायरेक्टली प्लग करना है और आपकी जो कॉफ़ी वगैरह रहेगी उसको गर्म कर देगा। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है। कुछ इस तरीके से आएगा। तो आप यहाँ से डायरेक्टली इसके अंदर आपको केबल भी मिल जाएगा। डायरेक्टली सिप करके पीना चाहते हो तो यहाँ से ओपन करके भी पी सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये DeoDap में आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 185 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0551। अगली प्रोडक्ट में आपको शूज़ रैक मिलने वाली है। तो ये 3 साइडेड शूज़ रैक है। तो इस तरीके से ओपन हो जाएगी। तो आप इसके अंदर 3 साइडेड यहाँ पे सेंटर में और यहाँ पे शूज़ रख सकते हो, और इसके साथ आपको एक अटैचमेंट मिल जाएगा जिसको कि आप वॉल पे माउंट कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाले हैं। तो ये शूज़ रैक आपको मिलने वाले DeoDap में सिर्फ और सिर्फ 85 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 1122। नेक्स्ट वाली एवरग्रीन प्रोडक्ट आपको मैं दिखाने वाला हूँ। चॉपर मिल जाएगा आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से चॉपर आएगा, आप देख सकते हो। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में आपको मिलने वाला है, स्टेनलेस स्टील की। इसके अंदर आपको ब्लेड मिल जाएगी। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये चॉपर DeoDap में आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 69 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0727। तो नेक्स्ट वाली प्रोडक्ट में आपको मिल जाएगा छोटे बच्चों के लिए जो कि 4 पैरों पर चलते हैं, उनके नीज के प्रोटेक्शन के लिए इस तरीके से सॉक्स मिल जाएंगे। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हो तो रबर की ग्रिप भी आती है ताकि वो ठीक से चल सके। इसके प्राइस की बात करें तो ये सॉक्स मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ आपको 37 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0342। नेक्स्ट वाली प्रोडक्ट में आपको हेयर स्ट्रेटनर मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से बॉक्स पैकिंग में आएगा। इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो इसको मिनी हेयर स्ट्रेटनर बोलते हैं। कुछ इस तरीके से ये पूरी प्रोडक्ट आएगी। इसका केबल देख सकते हो, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का आपको मिलने वाला है, और यहाँ से आप अपने हेयर स्ट्रेट कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में ये मिलेगा। अगर इसके प्राइस की बात करें तो हेयर स्ट्रेटनर बहुत ही महंगे मिलते हैं, पर DeoDap में ये आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 95 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 1215। नेक्स्ट वाली प्रोडक्ट में आपको आई मास्क मिलने वाला है। तो ये जेल बेस्ड रहता है। डायरेक्टली आप फ्रिज में रख के उसके बाद इसके साथ आपको कवर भी मिलेगा आई के ऊपर रखने के लिए। तो इसके अंदर रख देना है आपको, बाद में इसको पहन के आप रात में सो सकते हो। इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको मिलने वाला है DeoDap में सिर्फ और सिर्फ 62 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 1318। नेक्स्ट वाली जो प्रोडक्ट रहेगी आपको माइक्रो फाइबर स्लीपर्स मिल जाएंगे कुछ इस तरीके से, जिसको कि आप पैरों में पहन के साफ सफाई कर सकते हो। तो इस तरीके से कुछ आएंगे, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में मिलने वाले हैं। तो इसकी 2 पीसेस की पेयर आती है पूरी। प्राइस की बात करें तो ये DeoDap में आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 59 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0516। यहाँ पे मैं जो भी SKU कोड की बात कर रहा हूँ उनको आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन पे डाल के प्रोडक्ट को सर्च कर सकते हो। तो आपके लिए आसान हो जाएगा कोई भी प्रोडक्ट को सर्च करना। नेक्स्ट वाली जो प्रोडक्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ इस तरीके से आपको पूरा सिलिकॉन का मिल जाएगा सोप मोल्ड। इसके अंदर आप सोप बना सकते हो। तो 4 शेप मिलने वाले हैं आपको। जो नॉर्मल शेप रहता है वो एक स्क्वायर में, एक राउंड में, और एक हार्ट शेप में आपको मिलने वाला है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये DeoDap में आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 72 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0773। अगली प्रोडक्ट में आपको मीमो मसाजर मिल जाएगा जो आपके शरीर में कहीं पर भी दर्द होता है तो उसके मसाजिंग के लिए आता है। बहुत ही छोटी प्रोडक्ट है पर बहुत ही काम की चीज़ है। इसके अंदर आपको केबल भी मिल जाएगा। इसको प्लग इन कर देना और डायरेक्टली ये बैटरी पे चलता है, प्लस आप केबल लगा के भी चला सकते हो। तो आप अपने हाथ पे, शरीर पे कहीं पर भी मसाज कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में मिलने वाला। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये मीमो मसाजर आपको मिलने वाला DeoDap में सिर्फ और सिर्फ 60 रुपीज़ में, और इसका SKU कोड है 0367। सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है, वहाँ पे जाके आप
आपको मिल जाएगी DeoDap की एप्लीकेशन। DeoDap सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। इंस्टॉल करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलेगा जहाँ पे जा सकते हो आप प्रोडक्ट को ब्राउज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हम ये वाली प्रोडक्ट ले लेते हैं, तो इसको मुझे शेयर करना है अपने कस्टमर के साथ सोशल मीडियाज़ पे। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे कॉर्नर पे आपको शेयर का बटन दिखाई देगा, वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आएगा, जिसके अंदर कि आप खुद का मार्जिन लगा के भी शेयर कर सकते हो, और डिफ़ॉल्ट शेयर करोगे तो वो सेम प्राइस जो एप्लीकेशन के अंदर है वही प्राइस में शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं प्राइस चेंज करना चाहता हूँ, इसकी प्राइस मैं रखना चाहता हूँ 249 फॉर एग्जाम्पल। यहाँ पे जाके मैं शेयर पे क्लिक करूँगा। शेयर पे क्लिक करके सोशल मीडिया जो भी आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं व्हाट्सएप पे शेयर करना चाहता हूँ, तो व्हाट्सएप पे यहाँ पे मैंने शेयर कर दिया है। तो यहाँ पे सारी की सारी इमेजेस भी आ जाएगी और उसके साथ डिस्क्रिप्शन भी चला जाएगा। तो इस तरीके से कोई भी प्रोडक्ट को आप शेयर कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ 2 क्लिक्स में अपने कस्टमर के साथ। तो बहुत ही ईजी प्रोसेस हो जाएगी आपके लिए। अगर इस फीचर का यूज़ करना चाहते हो तो अब भी जाओ गूगल प्ले स्टोर पे, वहाँ पे जाके DeoDap सर्च करो, वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करो। डायरेक्टली वहाँ पे DeoDap की सारी 1200+ प्रोडक्ट जो अवेलेबल है वो आप शेयर कर सकते हो अपने कस्टमर के साथ।